इसके इंजन में से एक अलग सा नॉइज़ आ रहा है। ये देखो नॉइज़ पूरा स्टॉप हो चुका है। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। तो आज की जो ये वीडियो है ये मेरे हंग के ऊपर है। तो फ्रेंड्स ये मेरा हंग के 2008 का ये मॉडल है। इसको अभी करीब 16 साल कंप्लीट हो चुके। और इस गाड़ी में अभी एक इशू आया है। इशू ये है कि इसके इंजन में से एक अलग सा नॉइज़ आ रहा है। टक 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 साउंड है वो नॉइज़, वो साउंड, वो किस चीज़ का है पता नहीं चल रहा है। आपको अभी मैं गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये देखो फ्रेंड गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। ये देखो नॉइज़। तो फ्रेंड्स ये जो टक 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 साउंड आ रहा था ये वो साउंड है। मुझे ये साउंड पिस्टन का लग रहा है या फिर टाइमिंग चेन का भी हो सकता है, बट एग्जैक्टली साउंड किस चीज़ का है ये ऐसे पता नहीं चलेगा। तो फ्रेंड्स ये इशू को मैं सॉर्ट आउट करने वाला गैरेज पे जाके, फिर गैरेज वाला ही बताएगा कि साउंड किस चीज़ का है। तो फ्रेंड्स ये जो छोटे छोटे ऐसे इंजन में जो साउंड आते हैं इनमें छोटा सा ही इशू होता है, बट कुछ गैरेज वाले क्या करते हैं इसके लिए इंजन ही खोलना पड़ेगा ऐसे कमिटमेंट करते हैं और फिर अच्छा खासा बिल बना देते हैं। तो इसीलिए अच्छे जेन्युइन बंदे के पास ही जाना जिसके ऊपर आपको ट्रस्ट हो। मेरे घर के आजू बाजू में करीब 30 से 40 गैरेज वाले हैं। मेरे पास एक जेन्युइन बंदा है जिसका गैरेज मेरे घर से 35 से 40 किलोमीटर है। इंजन में कुछ इश्यू होगा तो मैं उसी के पास जाता हूँ। छोटे मोटे कुछ इश्यू रहेंगे तो ही मैं मेरे आजू बाजू के गैरेज वाले के पास जाता हूँ। तो चले फ्रेंड्स अभी सीधा चलते हैं गैरेज पे। तो देखो फ्रेंड्स अभी मैं गैरेज पे आ चुका हूँ। मैंने 3 गैरेज वालों के पास गाड़ी दिखाई। तो एक ने मुझे बताया कि टाइमिंग चेन का नॉइज़ है, एक ने मुझे बताया कि टैपेट का सेटिंग करना पड़ेगा और एक ने मुझे बताया कि मैग्नेट का नॉइज़ रहेगा। और मैं मेरे गैरेज वाले के पास आया हूँ। उन्होंने मुझे बताया कि टाइमिंग टेंशनर का नॉइज़ है वो। अभी मैं जैसे गैरेज पे आया तो वो नॉइज़ जो है पूरा बंद हो गया। गाड़ी जब हीट होती है तो आवाज़ बंद हो जाता है और वो ठंडे में नॉइज़ आता है। तो उन्होंने मुझे अभी फ़िलहाल टाइमिंग टेंशनर चेंज करने ही बोला है। तो ये देखो फ्रेंड्स मैं मार्केट से न्यू टाइमिंग टेंशनर लेकर आ चुका हूँ। ये मुझे मिला है 220 रुपीज़ का। अभी इसको चेंज कर दे। I never see the lights out. They get me overdrive. Fancy on a fast car. This is how you make me feel. Don't stress me now. I got the overdose. I'm feeling it in my bones. And if you say that I'm lying to you, these habits are killing me. I wish I could fall asleep. The problem is you. तो देखो फ्रेंड्स अभी मैं घर आ चुका हूँ। टाइमिंग टेंशनर को उन्होंने चेंज कर दिया है, बट वो जो नॉइज़ था जब मैं घर से गाड़ी गैरेज पे लेके गया उसी टाइम वो बंद हो गया था। इट मीन्स जब इंजन वार्म अप हो गया तो वो नॉइज़ बंद हो गया। तो इसके लिए फ्रेंड्स अभी मैं गाड़ी को सीधा कल मॉर्निंग में स्टार्ट करके देखूँगा और उसी टाइम कन्फर्म होगा कि वो नॉइज़ स्टॉप हुआ है कि नहीं हुआ है। तो चलिए फ्रेंड्स अभी सीधा मिलते हैं कल मॉर्निंग में। तो देखो फ्रेंड्स आज दूसरा दिन है और अभी 17 से 18 घंटे हो चुके हैं। मैंने गाड़ी को स्टार्ट नहीं किया हुआ है। तो फिर देखते हैं अभी वो जो नॉइज़ है वो बंद हुआ है कि नहीं हुआ है। तो अभी गाड़ी को स्टार्ट करके देखते हैं। तो देखो फिर गाड़ी स्टार्ट हो चुकी है। ये देखो नॉइज़ पूरा स्टॉप हो चुका है। गाड़ी जब कोल्ड स्टार्ट करते थे तभी वो नॉइज़ आता था और गाड़ी 5 से 10 किलोमीटर रन करने के बाद वो नॉइज़ चला जाता था।
तो फ्रेंड्स देखा आपने, मेरी गाड़ी का जो अनवांटेड नॉइज़ था वो बंद हो चुका है। मैंने आपको वीडियो को स्टार्टिंग में बताया था, गैरेज वाले छोटे छोटे नॉइज़ की वजह से इंजन ही ओपन करना पड़ेगा ऐसे बोल के कंफ्यूज करते हैं। मैं भी 3 से 4 गैरेज वाले के पास गया, मुझे तीनों गैरेज वाले ने अलग अलग रीजंस बताया। किसी ने टाइमिंग चेन बताया, किसी ने टैपेट का सेटिंग करना बोला, किसी ने कुछ मैग्नेट का बताया। और जैसे मैंने आपको बताया था कि मेरा एक जेन्युइन बंदा है, मैं उसी के पास गया और उसी ने मुझे बताया कि ये टाइमिंग टेंसर का नॉइज़ है। क्योंकि जब मैं गैरेज के पास गया था वो नॉइज़ बंद हो चुका था, तो उसने मुझे बताया कि टाइमिंग टेंसर का ही ऐसा नॉइज़ होता है जो गाड़ी गर्म होने के बाद बंद होता है। बाकी जो नॉइज़ होते हैं वो गाड़ी को कितना भी चलाओ वो नॉइज़ वैसे के वैसे ही आते हैं। इसीलिए फ्रेंड्स मैं बताता हूँ कि इंजन में कुछ आवाज़ वगैरह रहेगा तो ऐसे जेन्युइन बंदे के पास जाओ जिसके ऊपर आपको ट्रस्ट हो। तो आई होप ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। तो चलिए फ्रेंड, वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। फिर मिलते हैं नए वीडियो के साथ, नए टॉपिक के साथ।